हेलो एवरीवन, सबको फिर से स्वागत है मेरे चैनल ऑल प्रॉब्लम सॉल्यूशन पे। आज का वीडियो पे बात करेंगे आप लोग आपका ऑक्सीन पे जो है ओल्ड आईडी कैसे लॉगिन कर सकते हो। क्योंकि आप सब लोगों को पता है ऑक्सीन पे अभी न्यू आईडी क्रिएट करना पड़ रहा है, जो नेक्स्ट दूसरा जो ऑक्सीन का सर्वर है उसे उसमें लेने के लिए। तो आपका जो आपका डाउन लाइन अप लाइन हो, आपको कुछ नहीं पता चलेगा, तो आप कैसे आपका जो ओल्ड आईडी है उससे लॉगिन कर सकते हो, मैं इस वीडियो पे बताऊंगा। बात करने से पहले आप अगर पहली बार मेरे चैनल ऑल प्रॉब्लम सॉल्यूशन पे है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल ऑल प्रॉब्लम सॉल्यूशन और बेल आइकन को दबाइए इस तरह का वीडियो सबसे पहले पाने के लिए, क्योंकि मैं इस चैनल पे आप लोगों के लिए इस तरह का वीडियो सबसे पहले लेकर आता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग आपका ब्राउज़र पे जाइए और वहाँ पे ऑक्सीन सर्च कीजिए। करने के बाद आप सब लोगों को बताया इस तरह का इंटरफेस आएगा। आने के बाद ये साइड पे जो 3 एरो देख पा रहे हैं उसके ऊपर क्लिक कीजिए, लॉगिन पे क्लिक कीजिए, उसको काट कीजिए, लॉगिन ई पैनलिस्ट पे क्लिक कीजिए। करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। आने के बाद आप उसको स्क्रॉल अप कीजिए, यहाँ पे देख पा रहे हो लॉगिन टू ओल्ड अकाउंट। लॉगिन टू ओल्ड अकाउंट पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आपका जो है आईडी पासवर्ड डालिए। डालने के बाद आप साइन इन कीजिए। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरा जो ओल्ड आईडी है वो ओपन हो चुका है। तो आप इस तरह जाके आपका ओल्ड आईडी खोल के आप आपका जो लाइफलाइन रिपोर्ट है, आपका जो ईमेल है, सब कुछ आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह वीडियो पाने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए इतना ही एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे ब्लेस्ड, स्टे हैप्पी एंड कीप वॉचिंग माई वीडियो एंड डोंट मिस सब्सक्राइब माई चैनल ऑल प्रॉब्लम सॉल्यूशन।